ये कहानी हमारे साथ शेयर की है आकाश ने। हम कुछ चीज़ों पर ट्रस्ट नहीं करते, बट लाइफ में कभी कभी हमारे साथ ऐसे इंसिडेंट होते हैं जो हमें मजबूर कर देते हैं उन चीज़ों को मानने के लिए जिन्हें हमने कभी एक्सपीरियंस ही नहीं किया होता। आकाश का भी यही कहना है। आकाश ने हमें बताया, मैं भूत प्रेतों में विश्वास नहीं करता था, लेकिन उस दिन जो मेरे साथ हुआ उसको देखकर मैं इस किस्से को आपके समक्ष रखना चाहता हूँ। एक रात वहाँ पर हम परिवार के 5 सदस्य थे। मैं, मेरी दादी, चाचा चाची और मेरा चचेरा भाई। मैं सोफे पे लेटा हुआ था और दादी से बातें कर रहा था, और चाचा चाची और मेरा चचेरा भाई ऊपरी माले पर बने रूम में सो रहे थे। रात के करीब 11:15 बज चुके थे। तभी मैंने अचानक देखा कि किसी ने गैलरी की लाइट बंद कर दी। जिस रूम में हम बैठे थे वो गैलरी से थोड़ा दूर था, और मुझे वहां से गैलरी में कुछ नहीं दिख रहा था। यह पक्का करने के लिए मैंने अपने चचेरे भाई विकास को आवाज दी, और गैलरी की दूसरी तरफ से मुझे हाँ की आवाज सुनाई दी। मैं चौंक गया कि वो वहां कैसे पहुंच गया, क्योंकि उस गैलरी तक सिर्फ हमारे रूम से ही जाने का रास्ता था। मैंने फिर से तेज आवाज में उसका नाम पुकारा, और इस बार भी वही आवाज मुझे दुगनी तेजी से सुनाई दी। जब मैंने इसे बार बार सुना तो मैंने बिना डरे उस अंधेरी गैलरी में जाने का सोचा, और मैं ये देखकर हक्का बक्का रह गया कि वहाँ कोई भी मौजूद नहीं था। अब मुझे थोड़ा डर लगने लगा। मैंने फिर से विकास को आवाज लगाई। उसने कहा, आकाश यार, मैं तुम्हारे पास ही तो खड़ा हूँ। वो आवाज इतनी जोर से मुझे सुनाई दी जैसे कोई मेरे साथ ही खड़ा हो। मैं अंधेरे में अपने हाथ चलाने लगा। फिर मैंने कहा कि विकास भाई, आप कहाँ हो? मेरे हाथ आप तक क्यों नहीं पहुँच पा रहे हैं? विकास ने एक भयानक आवाज में जवाब दिया, तुम लोग सिर्फ मुझे सुन सकते हो, लेकिन छू नहीं पाओगे। मैं चीखता चिल्लाता हुआ अपने कमरे में पहुंचा। मेरे चाचा चाची और दादी मेरी चीख सुनकर मेरे पास आए, और मैं उन्हें हाँफता हुआ बताने लगा कि वहां पर कोई है। इतने में मैंने देखा कि विकास ऊपर से उतरता हुआ आ रहा था। उसको देखकर मैं वहीं पर बेहोश हो गया। जब मुझे होश आई तो मैं रूम में लेटा हुआ था, और सभी घर वाले मेरे चारों ओर खड़े थे। मेरे होश में आते ही दादी ने पूछा कि क्या हुआ है तुम्हें? मैंने उनको सब कुछ बता दिया। उन्हें इन बातों पर यकीन नहीं आ रहा था। जब चाचा ने कहा कि ये सब पहले मेरे साथ भी हो चुका है, मैंने तुम लोगों को इसलिए नहीं बताया कि कहीं तुम डर ना जाओ। इन सभी बातों से घर के सभी लोग बहुत ज्यादा डर गए थे, और फिर हम सभी लोगों ने एक ही कमरे में पूरी रात बिताई। उस रात कोई भी नहीं सोया। हम सभी एक दूसरे से बातें करते हुए जागते रहे। सुबह होते ही मैं अपने घर चला गया। कुछ दिनों बाद चाचा चाची ने भी उस घर को बेच दिया और अपने नए घर में शिफ्ट हो गए। दोस्तों, ये थी आज की कहानी। आई होप आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आपको अगली ऐसी किसी डरावनी सी वीडियो में। जब तक के लिए टेक केयर।